सो हाय एवरीवन, दिस इज मी आशीष फ्रॉम हेमंत्रा। जैसा कि आप मुझे जानते हो, मैं सिखाता हूँ एफर्टलेस टाइपिंग। स्टूडेंट्स कॉल मी द किंग ऑफ एक्यूरेसी, द किंग ऑफ एफर्टलेस टाइपिंग। मैंने नाम नहीं दिया, मेरे स्टूडेंट्स ने नाम दिया। उन लोगों ने नाम दिया है जिनको पता है मैं क्या कराता हूँ, जिनको पता है उन्होंने क्या किया, मुझसे क्या सीखा उन्होंने, वो लोग मुझे कहते हैं। तो अगर आपने अभी तक मेरी वीडियोस नहीं देखी तो आप मेरी वीडियोस को सर्च करो, कीमा सी 2.0 एफर्टलेस टाइपिंग। कोई भी रैंडम वीडियो उठा लेना, अभी तक मैंने जितनी भी वीडियोस बनाई है सब लाइव करी है मैंने। या टाइपिंग पे करी है, लाइव करी है, भाई सब कुछ करा है जो लाइव करा है। तो आप कोई भी वीडियो देखो और आप समझ जाओगे मैं सिखाता क्या हूँ। मतलब पूरी दुनिया में जो कोई नहीं सिखाता मैं सिखाता हूँ। इसलिए ऑनलाइन चलाया भाई, ऑनलाइन, ऑफलाइन नहीं है मेरा कुछ। सोचो कि ऑनलाइन टाइपिंग कैसे हो सकती है। भाई कीमा सी 2.0 कुछ भी कर सकता है। आपको बिल्कुल भी टाइपिंग नहीं आती, मास्टर बना देगा आपको। ऐसे लोग अभी टाइपिंग सीख रहे जो, और जिसने अभी स्टार्ट भी नहीं करी, देख लेना कौन आगे निकलता है। बट मैं आपको बता दूं, ये जो मैंने की मासी 2.0 स्टार्ट किया है, वो मैंने किया है उनके लिए जिनकी स्पीड नहीं है, जिनकी स्पीड बिल्कुल जीरो है। उनके लिए नहीं जिनकी स्पीड ज्यादा है। बैक स्पेस कम करने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन मेरा जो मेन चीज है, मेन जो टारगेट है वो है स्पीड दिलाना जिनकी स्पीड है ही नहीं, या जिनकी स्पीड ना के बराबर है, जिनकी स्पीड बढ़ नहीं रही है उन्हें। तो आज हम करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी का लाइव टाइपिंग टेस्ट 3284 के लिए। बट सिंपल तरीके से नहीं होगा भाई। यूट्यूब पे कहीं भी सर्च कर लो 3284 के लिए यूपी ट्रिपल एस सी का टेस्ट, सब कोई भी कर देगा। फिर फर्क क्या हुआ कि मासी 2.0 में और उन सभी लोगों में, उन सभी यूट्यूबर्स में फर्क जमीन आसमान का फर्क है, जमीन आसमान का फर्क है भाई। मैं करके दिखाऊंगा 5 मिनट का यूपी ट्रिपल एस सी टेस्ट, लेकिन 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 इसके साथ मैं करूंगा आपका 1 मिनट का एक्यूरेसी टेस्ट ऑन typing.com। अब आप कहोगे इसमें नया क्या है भाई, दोनों मिक्स करके करूंगा। मतलब 5 मिनट का टेस्ट चलता रहेगा, टाइमर चलता रहेगा हमारा, उसके साथ साथ मैं आपको करके दिखाऊंगा 1 मिनट का एक्यूरेसी टेस्ट typing.com पे। तो स्टार्ट करते हैं चलो अपना यूपी ट्रिपल एस सी का 3284। जैसा कि आपको दिख रहा है कि हमारा टाइमर चल रहा है, तब तक हम अपना एक्यूरेसी का टेस्ट देते हैं typing.com पे 1 मिनट का। चलो स्टार्ट करें। ये टेस्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है, इसको बाद में रिव्यू करेंगे, तब तक आगे कंटिन्यू करते हैं इधर।
हमारा टेस्ट कंप्लीट हो चुका है, तो चलो दोनों टेस्ट को रिव्यू करें जो हमने दिया था। एक्यूरेसी का टेस्ट 1 मिनट का typing.com पे साइमल्टेनियसली इस वाले टेस्ट के साथ, और इस वाले टेस्ट को रिव्यू करते हैं। तो सबसे पहले हम करते हैं एक्यूरेसी वाले टेस्ट को रिव्यू। यह है typing.com, 1 मिनट का हमने टेस्ट दिया था, मतलब एक्यूरेसी टेस्ट दिया था भाई। 52 की स्पीड आई है, 52 वाट पर मिनट। एक्यूरेसी जो आपको दिख रही है 100% की एक्यूरेसी आई है भाई। उसके बाद हमने किया था ये 4 मिनट में इसको कंप्लीट विद एफर्टलेस टाइपिंग। तो ये यूपीएससी का टेस्ट था हमारा भाई। इसमें है 873 की स्ट्रोक्स हमने टाइप करे, 1500 में से 174.6 वर्ड्स टाइप करे हमने। फुल मिस्टेक 0, हाफ मिस्टेक 0, टोटल वर्ड्स रॉन्ग 0, नेट वर्ड रॉन्ग 0 भाई। एफर्टलेस टाइपिंग के साथ मतलब 1 मिनट वेस्ट करने के बाद, 1 मिनट तो होगा नहीं है वेस्ट, क्योंकि हमने एक्स्ट्रा भी वेस्ट किया है। यहाँ से वहाँ स्विच करने में, वहाँ से यहाँ से स्विच करने में भी टाइम वेस्ट होता है भाई, ठीक है। तो हमारी नेट स्पीड आई है 34.92, ये है एफर्टलेस टाइपिंग के साथ, प्लस 1 मिनट हमने वेस्ट किया और ऊपर से आगे पीछे जो टाइम वेस्ट हुआ है उसको। बैक स्पेस का काउंट आया 2 और रिजल्ट हो चुका है हमारा क्वालिफाइड, कोई मिस्टेक नहीं है भाई। तो चलो इसको सेव कर लेते हैं। तो ये टेस्ट हमारा कंप्लीट हो चुका है। जैसे कि आपने देखा कि कैसे हमने एफर्टलेस टाइपिंग के साथ इस टेस्ट को कंप्लीट किया। उसके बाद हमने इसके साथ साथ क्या किया, उसके बाद नहीं भाई, उसके साथ साथ साइमल्टेनियसली बोलते हैं उसको, जब दो काम एक साथ करते हैं तो उसको बोलते हैं साइमल्टेनियसली। तो हमने साइमल्टेनियसली क्या किया, 1 मिनट का एक्यूरेसी का टेस्ट दिया, ये चेक करने के लिए कि हमारी कितनी एक्यूरेसी आती है। हम गए साइमल्टेनियसली typing.com पे, 1 मिनट का हमने टेस्ट स्टार्ट किया ताकि हम एक्यूरेसी चेक कर सके, और एक्यूरेसी आपने देखा कि 100% की एक्यूरेसी आई है। स्पीड 52 की आई है, और 4 मिनट में हमने उसको कंप्लीट किया विद द एफर्टलेस टाइपिंग, जिससे हमारी स्पीड आई है 34 समथिंग। और जैसे कि आपको दिख रहा है 2 का बैक स्पेस है। सोचो इतना सब कुछ करने के बाद कितना इजी बना दिया मैंने इस एफर्टलेस टाइपिंग से यूपीएससी 3284 का टेस्ट। तो अगर आप भी प्रिपरेशन कर रहे हो यूपीएससी की, लेकिन आपकी स्पीड नहीं बढ़ रही है, चाहे वो हिंदी की हो चाहे वो इंग्लिश की हो, स्पीड अटक गई है, स्पीड नहीं बढ़ रही है, स्टार्ट ही नहीं करी है अपनी टाइपिंग अभी तक, तो आप ज्वाइन कर सकते हो कीमासी 2.0 का एफर्टलेस टाइपिंग, या फिर दूसरे लैंग्वेज में इसको बोलते हैं फास्टेस्ट इंप्रूवमेंट कोर्स। पूरी दुनिया में कोई नहीं सिखाता एफर्टलेस टाइपिंग, खाली कीमासी 2.0 है जो आपको एफर्टलेस टाइपिंग सिखाएगा, जिसमें ड्यूरेशन मैटर नहीं करता, जिसमें मैटर करता है कि आपको मेरी बातें कैसे समझ में आ रही है, कितनी जल्दी समझ में आ रही है। तो आप ज्वाइन कर सकते हो। तो ये है एफर्टलेस टाइपिंग। अब हम करेंगे भाई, अब से हम जो भी टेस्ट करेंगे हम कोशिश करेंगे कि हमारी मिस्टेक आज से, मिस्टेक वैसे तो हमेशा 0 रहती है, फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी मिस्टेक हमेशा रहनी चाहिए, चाहे वो फुल मिस्टेक हो चाहे हाफ मिस्टेक हो, 0 ही रखनी है हमें। और बैक स्पेस का काउंट हम रखेंगे 5 से कम, मतलब मैं रखूंगा। आपको कितना रखना है, आपको 30 से कम रखना है, चाहो तो 40 रख लेना भाई। 40 से कम का बैक स्पेस आना चाहिए, और आपके जो मिस्टेक्स है वो 0 आनी चाहिए, चाहे वो फुल हो चाहे हाफ हो। तो ये था। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो कीमासी का एफर्टलेस टाइपिंग का कोर्स या फिर फास्टेस्ट इंप्रूवमेंट कोर्स, तो आप ज्वाइन कर सकते हो कीमासी 2.0 का टेलीग्राम चैनल, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन करोगे, वहां पे आपको मैसेज करना है कि आपको ज्वाइन करना है टाइपिंग का कोर्स, एफर्टलेस टाइपिंग, या फिर बोल सकते हो फास्टेस्ट इंप्रूवमेंट कोर्स। एनरोल करके आपको टेलीग्राम का पेड ग्रुप ज्वाइन करना है, वेबसाइट से मिल जाएगा आपको, तो आप मेंबर हो जाओगे कीमासी 2.0 के। ड्यूरेशन मैटर नहीं करता एफर्टलेस टाइपिंग में, ये सबसे बढ़िया बात है, ठीक है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, और भर भर के भाई शेयर कर दो। शेयर, ऐसी टाइपिंग करवाऊंगा, ऐसी टाइपिंग करवाऊंगा कि आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मतलब कीमासी 2.0 का कोर्स इज इक्वल टू सिलेक्शन, ये होने वाला भाई। जैसे मैंने 5512 में हजारों लोग पास करवाए थे, चाहे वो फ्री हो, चाहे वो पेड हो, चाहे वो यूट्यूब के हो, चाहे वो टेलीग्राम के हो, चाहे वो व्हाट्सएप के हो, सबको पास कराया था। वैसे ही मैं कराऊंगा 3284, बट इस बार मेरा टारगेट है कि और ज्यादा और ज्यादा और ज्यादा लोगों को पास कराऊं, ठीक है। तो आप ज्वाइन कर सकते हो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, भर भर के शेयर करो। थैंक यू सो मच।